आज हम बनाएं गुलकंद की रेसिपी। अगर आपको शरीर में थकान है, कमजोरी है, पेट साफ नहीं रहते हैं, कब्ज रहती है, गैस रहती है, एसिडिटी बनी रहती है, आंखों में जलन है, तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा। इसे बनाने के लिए गुलाब को अच्छे तरीके से पानी में धो लेना है। गुलाब की पंखुड़ियों को तोड़ करके अलग कर लेना है, पंखे के नीचे सुखा लेना है जिससे इसकी नमी खत्म हो जाए। मिश्री, काली मिर्च, इलायची, दालचीनी डाल करके महीन पाउडर बना लेंगे। फिर इसमें आधा नींबू निचोड़ लेंगे, इसको हाथों से मसल मसल कर मिक्स कर लेंगे। चीनी मेल्ट हो जाएगी। गुलकंद बनकर तैयार है। इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर लेना है। 2 दिन तक धूप में रख देना है और चम्मच से इसे चलाते रहना है। आप इसे सुबह खाली पेट रात को दूध के साथ इसे 1 चम्मच ले सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।